संभल में खुदाई के दौरान मिली 150 साल पुरानी बावड़ी में अचानक रविवार को शंख बजने की आवाजें आने लगी। शंख की आवाज सुनते ही पुलिस प्रशासन के हाथ पांव फूल गए। इसके अलावा बावड़ी के आसपास लोगों की भीड़ जमा होने लगी। दरअसल उत्तर प्रदेश के संभल जिले के नगर चंदौसी मोहल्ला लक्ष्मणगंज में मौजूद रानी की बावड़ी में रविवार को 9वें दिन भी खुदाई हो रही थी, लेकिन इस दौरान कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको हैरान कर दिया और प्रशासन के हाथ पांव फूल गए। दरअसल 9वें दिन एक शख्स बावड़ी में खुदाई के दौरान दाखिल हुआ और अंदर पहुंचकर शंख निकालते हुए शंखनाद कर दिया। शंख की तेज आवाज सुनकर आसपास मौजूद लोग बावड़ी के पास जमा हो गए। इधर शंख बजने की आवाज पुलिस को भी सुनाई दी, तब पुलिस भी उसे दबोचने के लिए दौड़ी, लेकिन पुलिस उसे पकड़ पाती उससे पहले ही वो शख्स वहां से चकमा देकर रफू चक्कर हो गया। घटना के बाद सीओ व कोतवाल ने मौके पर जाकर जानकारी ली। पुलिस अब मामले की जांच में जुट गई है। बता दें कि बावड़ी की खुदाई अब नगर पालिका ने सफाई कर्मियों से न कराकर ठेके पर शुरू कर दी है। रोजाना की तरह रविवार को भी यहाँ खुदाई का काम चल रहा था। बावड़ी की सुरक्षा 3 पुलिस कर्मियों के हवाले थी, जबकि पीएसी के जवान नहीं आए थे। दोपहर 12:30 बजे बावड़ी की खुदाई का काम चल रहा था। इसी दौरान एक व्यक्ति सफेद कपड़े पहनकर और गले में पीला गमछा डालकर वहां पहुंचा। वो अपने हाथ में एक शंख भी लेकर पहुंचा था। वो कुछ देर तक बावड़ी पर खड़ा रहा। इसके बाद उसने बावड़ी के अंदर जाकर शंखनाद शुरू कर दिया। वो यहीं नहीं रुका, उसने ऊपर आकर फिर काफी देर तक शंखनाद किया, जब तक पुलिस वालों को इसकी जानकारी होती और वो वहां उसे पकड़ने पहुंचते। वो वहां से भाग निकला था। इस पूरे वाकये के समय मौजूद लोग ये सब देखकर कुछ देर के लिए हैरत में पड़ गए थे। लोगों के बीच चर्चा है कि बावड़ी के अंदर घुस आज जिस शख्स ने शंखनाद किया उसका नाम मुकेश है। हालांकि वो कौन है, कहां का था, ये स्पष्ट नहीं हो सका है। आपको बता दें कि पिछले दिनों संपूर्ण समाधान दिवस में सनातन सेवक कौशल किशोर वंदे मातरम ने संभल डीएम राजेंद्र पेंसिया को एक पत्र देते हुए बावड़ी को लेकर जानकारी दी। इसके बाद डीएम ने अधीनस्थों को दिशा निर्देश दिया और प्रशासन की देखरेख में बावड़ी की खुदाई का सिलसिला शुरू किया। इस दौरान बावड़ी का स्वरूप सामने आ गया। अब बावड़ी की खुदाई जारी है। सड़क और कुछ मकान भी बावड़ी की जद में आ गए। इसको लेकर एएसआई की टीम लगातार जांच पड़ताल में जुटी हुई। एनबीटी ऑनलाइन की रिपोर्ट।